फ्रिज है सिंगल डोर का, लेकिन फैमिली को चाहिए डबल डोर। तो इतना खर्चा मत कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए लेके आ गए हैं ये कमाल का वर्जिन फ्रिज स्टोरेज एडजस्टेबल बास्केट, जो आपको होलसेल रेट पे मिलेगा। ये बास्केट एकदम स्मार्ट है, एडजस्टेबल डिजाइन से आपको फ्लेक्सिबिलिटी देता है, कितना भी स्ट्रेच कर सकते हो। और ये अनब्रेकेबल वर्जिन प्लास्टिक से बना हुआ है, काफी मजबूत है। ये ना फ्रीजर में आराम से यूज कीजिए, आपका है ना एकदम स्पेस अचानक से बढ़ जाएगा। आप इसे जितना ज्यादा बल्क में परचेस करोगे उतना ज्यादा रीजनेबल रेट मिलेगा अदर ऑनलाइन मार्केट प्लेस के कंपेरिजन में। ये एक एसेंशियल और ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है जो हर घर में होना ही चाहिए। तो इसे होलसेल रेट पे परचेस करने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए।